हम सभी दर्शकों को अभिवादन करते हैं और उनकी शुभकामना करते हैं। हम आज आयुर्वेद के औषधियों के बारे में कुछ बताना चाहते हैं और हम ये कहना चाहते हैं कि हर आदमी के घर में स्वतः स्वयं उपलब्ध चीज को बताते हैं। इसका सेवन करने से तर खांसी, सूखी खांसी या खांसी किसी भी तरह से, यदि बच्चे को हो, बूढ़े को हो, जवान को हो, किसी भी अवस्था में हो, तो कंडा की राख फूंक करके उसमें प्याज को भूंज दीजिए और भूंज करके ऊपर के बोकला को छील करके गूदा को काट काट करके खा जाइए। 2-3 दिन इस प्रक्रिया को करने से किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी हो, तर हो, शुष्क हो या जिस तरह का हो, छोटा हो, बड़ा हो, किसी भी आदमी को एकदम बिल्कुल आराम होता है। चाहे कुकुर खांसी हो, जो भी खांसी हो, उसको 3 दिन के अंदर एकदम फिट हो जाएगा और फिर उसको खांसी की कोई शिकायत नहीं रहेगी।